यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग? वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। और आज हम लोग खेलने जा रहे हैं विंग्स ऑफ वॉर। जल्दी से चालू करते हैं। तो यहाँ पे आ गया है चूज योर गेम सर्वर। चलो पहले ये लगा लेते हैं। ओके गाइस, तो यहाँ बोल रहा है चूज योर गेम सर्वर। नीदरलैंड, सिंगापुर, नीदरलैंड रिकमेंडेड है, तो हम उसी के साथ कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे हमारा कुछ फाइटर जेट ऐसा दिखेगा शायद, क्योंकि यहाँ पे लिखा है 7 लोवा इस ट्रायंगल है कुछ, तो यार सीक्रेट कोड है। ओके एग्री एक्सेप्ट। ओह अच्छा साउंड है स्टार्टिंग का। ओह वाओ, फर्स्ट में एक मिनट, ऐसे माउस से कंट्रोल हो गया और नीचे जा भाई, ऊपर ऐसे माउस से कंट्रोल होगा। नहीं, लोडिंग हो गया। मेरे को लगा यार कि माउस से ऐसे कंट्रोल हो रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे। अटैक हो गया। Greetings, Commander. Greetings. अभी ग्रीटिंग्स हो गया यार इनको। और मैन्यूवरिंग। ओके यार, इसकी कंट्रोल्स तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है यार। नीचे का की दबाओ, डिफिकल्ट मेरे मतलब कोई फायर कर सकते कुछ। ओके नहीं चलता है। ओ भाई ये क्या करती मैंने? ओ फॉर ट्रैक्शन कैलिब्रेशन यूज द फॉलोइंग टूल्स। ओके क्या था, मेरे को समझ नहीं आया। ओके नीचे जाते गाइस, पता नहीं क्या फ्यूल लेना हमको। फ्यूल शिट तो यू टर्न मारे हम लोग। देखो गाइस नीचे आ गए, अब नीचे जाना है हमको। मेरे को बस इतना याद रखना है नीचे को किए। अरे भाई कहाँ जाना है मेरे को? भाई मस्त कंफ्यूजन है पूरा इसमें तो। वाह यार क्या काम है इसमें, तो बहुत पसंद है। कहाँ भाई? और ट्रैक्शन कैलिब्रेशन। ओके हमको इसके पास जाना है, इसके पास। ओके यार आउट ऑफ मैप। Pick up the bonus. Where's the bonus, sir? Sir Sahab, where's the bonus? You're telling pick up the bonus. Where's the bonus? ये सॉन्ग बंद हो जाता है। ओह आउट ऑफ मैप हो गया। चालू हो गया वापस। ये इसमें खेलने का मजा आ रहा है। चलो यार, मेरे को सीखना है फायर कैसे होगा यहाँ पे। चलो भाई चलो फटाफट। ऊपर जाना है हमको। तो ऊपर गया, मैं ऊपर जा रहा हूँ मैं। ओ भाई मैं क्या कर रहा हूँ यार? ओ भाई मेरे को समझ नहीं। हम फायर कर रहे हैं यार ऑटोमेटिकली शायद। नहीं तो कोई एनएससी लगा दिया। अरे ये यार ये यहाँ पे बोल रहा है कि हमें वहाँ पे जाना है, इसके आगे हम फ्लाई नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा यहाँ पे जाना है। ओके यहाँ से एकदम स्ट्रेट जाना है। यहाँ पे अच्छा यहाँ पे, अच्छा नीचे आ गया। पीछे फिर ओके यार दिख गया मेरे साइड लास्ट। ओ भाई कितना फास्ट है ये यार, सीरियसली तो बहुत फास्ट है भाई, सीरियसली बहुत फास्ट प्लेन है, मैं सच्ची बताऊँ तो। यार यहाँ पे कहाँ बोल रहा है यार, ये एरो में ना कैलिब्रेशन सही से नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे जाना है और चलो यहीं पे जाना शायद। चलो पीछे भाई, आगे पीछे सही से बता दे तो एक बार। तो वहीं पे जाना है, थोड़ा करके कंफ्यूज करके बताते थे। तो यहाँ पे क्या तो वहीं पे एट लास्ट वहीं पे जाना होता है। ऐसे वहीं पे जाना है, वो खाली कंफ्यूज कर रहा है।
यहाँ से जाना है। चलो बहुत फास्ट है मेरा प्लेन। तो मारेंगे कैसे यार, तुम जनरल हो कि क्या? ओ भाई ये प्लेन को बहुत खतरनाक है। पिकअप द बोनस। अरे कहाँ है बोनस यार? क्रैश ही करा ओ भाई, इससे भी कंट्रोल होता है। इससे कंट्रोल सीधे ही जाना है गाइस, सीधे ही जाना है। बहुत ज्यादा ये है यार। ओ ओ ओ ओ खुद से जा रहे हैं। कम करते स्किप करते हैं। स्किप कर दिया मैंने। स्कोर किल्स कुछ तो होगा नहीं वैसे, क्योंकि हम लोग अभी स्टार्ट किए हैं। हम लोग Share your call sign and get a nice reward. चलिए कॉम्पैक्ट नेम मैं यहाँ पे डालूंगा। बहुत फनी नाम है तो मैं डालता हूँ। खतरनाक डालना पड़ेगा यार। डेल्टा डेल्टा जैसे आज में ये यूज होता है। This is your hangar. Take a look around and join the battle. ओके यार, हमारा प्लेन है, पता नहीं कौन सा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा कौन सा है। हम बैटरी करते यार। क्या साउंड है इसका? बहुत ज्यादा खतरनाक वाला साउंड है। ओके, एक्सीलरेट मॉड्यूल डिलीवरी फॉर फास्टर प्लेन अपग्रेड जैसे इसमें नहीं। देखो यार, एक मैं कंट्रोल करो। ओ यार, ये कौन सी जगह डेजर्ट में लेके आ गई? फायरिंग हो रही है और मैं अभी तक नहीं समझा फायर कैसे करना चाहिए। ओ फायर भी होगा। फायर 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 कैसे करना है? फायर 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 भाई, फायर हो जाए। फायर ओके, मेरे को समझ नहीं आ रहा फायर कैसे। ओ ओ ओ तेरी कौन फायर कर रहा है? मेरे को कौन फायर कर रहा है? तो कोई फायर किया जा रहा है हमको। हेल्प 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 हेल्प, यहाँ पे कुछ नहीं होता। अटैक राजर दैट आई नीड हेल्प। Need help. नीडल डाल दिया यार। कौन है? अरे तेरी कौन है? मेरे को पहले आओ सामने। यार मैं ऐसे गेम दिन भर बैठ के खेलता यार। अभी आ ही नहीं रहा, सुधी नहीं रही। अब यार, अब देखो कंट्रोल देखो, मैं सारे कंट्रोल सुनता चलाऊंगा। फायर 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 फायर। अभी बताते हैं। सर्वर कनेक्शन लॉस्ट। यार क्या हो गया? शिट, कुछ तो प्रॉब्लम होगा। कोई बात नहीं यार, किसी ने फायर कर दिया होगा हमें। भाई चले जा, कोई बात नहीं यार। लेवल अप हो गया मेरा। हमारा गोल्ड नहीं, गोल्ड में थोड़ा बड़ा हुआ चाहिए। ओके Excellent. Now it's time to upgrade your vehicle. ओके। ओ इसमें मिसाइल थे ही नहीं। अरे जल्दी डिलीवरी मारो भाई। अब जाना है बैक। यही दुबई में है क्या? चलो जाते हैं, आज जाएंगे भाई। खरीद लेते, स्पीड खरीद लिया, गैस खरीद लिए, हेल्थ किट और एक किट, फायर स्पीड, एक्सटिंग्विशर, ऑफ कोर्स अटैक बैटल करते हैं। तो बस एम्यूनेशन में मैंने सारा कर लिया है। अब बना रहे यार, अब तो लोड हो रहा है। कोई बात नहीं, नेक्स्ट मैच में करेंगे फिर से यार। गाइस अगर अच्छा लगेगा वीडियो तो कमेंट कर देना। सभी यहाँ से निकल जा रहे हैं दुबई में। चलो यार, यहाँ पे हमारे पास सारे पावर्स आ गए। अब मार सकते हम।